लेकिन अगर इस हिस्ट्री में ट्रैक करें तो 3 जो सैलाब हैं पाकिस्तान के, वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हुए। एक 2010 के अंदर सैलाबी रेला आया था, जिसमें बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। हाँ, उसके बाद जो 2022 के अंदर जो सैलाब आया, वो बहुत ही खौफनाक आया था। खौफनाक था, जिसमें तकरीबन को 72 अज़ला जो पाकिस्तान के थे वो मुतासर हुए, और तकरीबन 3 करोड़ 30 लाख लोग जो पाकिस्तान के थे वो उसकी जद में आ गए, और तकरीबन को 54 लाख अफराद को नकल मकानी करनी पड़ी, और इसका बिलियंस ऑफ डॉलर्स का इसका असर था। और मैं ये समझता हूँ कि जो इस साल जो सैलाबी रेला आ रहा है